हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो आज सुबह से हम कुछ ज़्यादा ही बोर हो रहे थे क्योंकि अभी क्लास नहीं चल रहा है और हमारा एग्ज़ाम भी सामने है। तो थोड़ा बहुत पढ़ना भी स्टार्ट कर दिए थे एंड इधर बारिश चल रही है और ये हमारे हॉस्टल के पीछे वाली जगह है जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखता है यहाँ से। एंड उसके बाद हम हो गए थे तैयार क्योंकि हमें जानी थी बाहर, थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट चाहिए गाइस। उसके बाद हम चलते चलते पहुँच गए थे गीरा वाटरफॉल की तरफ, जो कि हमारे हॉस्टल में से लगभग 6 किलोमीटर डिस्टेंस पे है। और यहाँ का सुंदर नज़ारा देख के मेरा दिल तो गार्डन गार्डन हो गया। तो गीरा वाटरफॉल डैंग डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज़्यादा फेमस है, स्पेशली मानसून में टूरिस्ट लोग आते रहते हैं यहाँ। एंड बहुत ही सुंदर था ये और बहुत सुकून फील हो रहा था वहाँ जाके। एंड उसके बाद हम आ गए थे चाय पीने आंटी के वहाँ एंड वापस आ गए थे हॉस्टल, लेकिन बारिश अभी तक चल रही है। तो बाय।